ये देखो दोस्तों, हमारा छोटा सा चूजा एक छोटा सा चूजा का माँ बन गया है। देखो आप खुद। ये देखो दोस्तों, आज रात को हम डब्बे में बंद करने आया तो चूज़ा ने चूज़े को बहुत अच्छी तरह से गर्मी दे रहा है। देखो वो माँ बन गया है। देखो यार, बहुत ज़्यादा मैं खुश हूँ। देखो चलो दोस्तों, खुदा हाफिज़। बहुत ही प्यारा मोमेंट।